राम राम दोस्तों, आर्यन डिजिटल मंगल में थारो घणो घणो स्वागत है। दोस्तों रेडमी की तरफ से एक बजट स्मार्टफोन लॉन्च हो बी के आज वीडियो में अनबॉक्सिंग करके दिखावा। आर्यन डिजिटल को उपलब्ध बार की टाइम थाने अगर खरीदना है तो ते खरीद सको। मतलब कि अगर प्राइस की बात करा तो 4,500 रुपये की प्राइस में अपना फोन मिल रहा है। तो आसपास 4,500 रुपये की प्राइस है। फाइनल प्राइस तो आर्यन डिजिटल से संपर्क कर बेरो पट्टी जैसी थाने। तो एक फीचर्स वगैरह देख सुना 4,500 प्राइस में बढ़िया, मतलब एक बजट स्मार्टफोन बोला ना, लोवेस्ट प्राइस में थाने बढ़िया फीचर्स आगे मिला। ऊपर देखो इन ऑन तो कर लिया एक बार। अडाई का फीचर वगैरह लिखे है, क्वालकॉम स्नैपड्रैगन प्रोसेसर है और 8 मेगापिक्सल को कैमरो है, 3000 mAh बैटरी है, 5 इंच की HD प्लस डिस्प्ले अपन देखने के लिए मिल जाए। तो एक अलावा फोन ना देखो को सेटअप वगैरह अपन कंप्लीट करना पड़सी। तो पल तो मैं कर लूँ को सेटअप वगैरह कंप्लीट और बाकी चीज़ें थाना फेयर बॉक्स में केक के मिल रहा है। बात चीज़ भी मैं थाना दिखा दी एक बार सेटअप फटाफट से मैं कंप्लीट करके थाना बता दूँ। तो भाई फोन को सेटअप वगैरह आपनों को कंप्लीट और फोन ना एक बार मैं साइड में रख दूँ, एक बार पहले बॉक्स में देख लें और क्या चीज़ें है, फिर फोन के बारे में थाना डिटेल में बात करके के बारे में बता दें कि अपन फ़ोन कसो का अपन एक हमारे क्या क्या फीचर्स वगैरह है ये पूरी जानकारी थाना दे देवा। तो सबसे पहले आप देखो यहाँ को एक कवर है, मैं एडेसिम मिजेक्टर टूल दे दो है, तो इन्हें एक बार बाहर निकाल लेवा ताकि चेक कर सका भाई कमाए अपन है डेडिकेटेड SD कार्ड स्लॉट मिल रहा है यानी मिला पेपर वर्क दे दो है। इसके अलावा एक दे दो अपने वो अपना चार्जर जी अगर आप रेटिंग देखा तो अपन आउटपुट का देखने के लिए मिला है 5 वोल्ट 1 एम्पियर को चार्जर मिला है। तो 3,4 mAh अपने में बैटरी भी मिल रहा है। तो बिना चार्ज करवा के लिए 5 वोल्ट 1 एम्पियर को एक चार्जर मिल रहा है और आगे एक माइक्रो USB अपना एक चार्जिंग केबल दे दी है। तो ये सब चीज़ें बॉक्स में दे दी है, बाकी मैं क्यों दे डोगो नहीं। तो ये सब चीज़ें है। अब आपनो है मेन फोन, और फोन अगर आप चेक करा तो आपनो फोन लुक वाइज काफ़ी शानदार है। 5 इंच की अपना HD प्लस डिस्प्ले मिल रहा। तो आप 5 इंच की HD डिस्प्ले ही कमाए। HD डिस्प्ले जो रिजोल्यूशन 720 पिक्सल है। और अढ़ाई का अलावा बात करा तो फोन लुक वाइज काफ़ी शानदार है। अढ़ाई स्पीकर दे दो है, 5 मेगापिक्सल को कैमरो दे दो यार। फोन मतलब मस्त अपन देखो बढ़िया एकदम फीचर्स का सागा मिल रहा है। तो एक डिटेल में थाने बता दूंगा। अडे नीचे देखो वो आप बे करे साइड का बटन दे रहा है। तो बजट स्मार्टफोन के हिसाब से बढ़िया चीज़ अगर आप देखा तो अड़ा अपन चार्जिंग केबल के लिए माइक्रो USB चार्जिंग पोर्ट दे दो है, माइक दे दो है, स्पीकर गिल वगैरह दे रहा है। इसके अलावा अगर आप लेफ्ट साइड में देखा तो अड़ा अपन सिम ट्रे वगैरह दे दी है जिसमें 2 सिम और एक मेमोरी कार्ड आप इंसर्ट कर सका। पल तो अड़ा एक और सिम इजेक्टर टूल की मदद से बाहर निकाल लिया, तो इनमें तो एक सिम और एक अड़ा मेमोरी कार्ड आप डाल सका। इसके अलावा अड़ा एक साइड में एक और स्लॉट दे रहा है जिसमें आप दूसरी सिम इंसर्ट कर सका। तो अड़ा आप इन और बाहर निकाल कर देख लें। तो अब बढ़िया चीज़ है, एक मतलब बजट प्राइस रेंज के अंदर थाना है 2 सिम के अलावा एक मेमोरी कार्ड इंसर्ट कर इमेज स्टोरेज वगैरह को बढ़ा सको। तो अड़ा थे वो एक स्लो दे दो में दूसरी सिम भी थे डाल सको। तो एक सिम और एक सिम भी में और एक मेमोरी कार्ड, तो 2 सिम और एक मेमोरी कार्ड थे इंसर्ट में आराम से कर सको। और इसके अलावा ऊपर की तरफ अपन एक 3.5 mm को ऑडियो जैक, सेकेंडरी नॉइज कैंसिलेशन माइक दे दो है। राइट साइड में पावर ऑन ऑफ बटन और वॉल्यूम पिन डाउन की बटन दे दो है। पीछे से का लुक देखो, लुक वाइज काफी शानदार है। MI की ब्रांडिंग है दे दी है। इसके अलावा 8 मेगापिक्सल को पीछे कैमरा दे दो LED फ्लैश के साथ है। तो वही को फिजिकल ओवरव्यू हो। अब आप बात करा पाएगा सेटिंग मेन्यू में चलना, बाकी के बारे में और जानकारी लेवा। तो फोन बढ़िया लाग रहा है लुक वाइज। पहला मैं तो मतलब अब देखा फर्स्ट लुक तो शानदार अपन लाग रहे है। एंड्रॉइड ओरियो में लेटेस्ट मिल जाए, क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 425 प्रोसेसर अपने के माए दे दो है। तो ये फ़ोन के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी थाने में दे दी। बाकी मैं अगर रैम एंड स्टोरेज की बात करा तो स्टोरेज देखा पहले तो अपना 8 GB स्टोरेज में से 3.17 GB मिला, लेकिन ते स्टोरेज तो बढ़ाई सको। मेमोरी कार्ड थाना अलग से दे दो है और 1 GB की अपने के हमारे रैम देखने के लिए मिल जावा है। तो एक बेसिक जानकारी, फ़ोन बढ़िया शानदार थाना फीचर्स का साथ मिला है। इसके अलावा अपन जो मैं कैमरो दे दो तो वो भी चेक करा कैमरो कसो का भाई। कैमरो भी क्योंकि अपने 4,500-5,000 रुपये की प्राइस के आसपास का फ़ोन देखा वहाँ में कैमरो कसोक मिल रहा है। तो फ़ोन को कैमरो है तो फर्स्ट लुक में तो मतलब ठीक ही लाग रहे हैं। एक बार तो इन्हें रखा साइड में और एक बार की एक फ़ोटो लेकर देखा। तो फ़ोन की मैं फ़ोटो ले लिए कि का डब्बा की फ़ोन का की, और पहली फ़ोटो आप देखा तो फ़ोन बढ़िया है, क्लियर है। मतलब ये प्राइस का अकॉर्डिंग आप बात करा तो फ़ोन अपन है बड़े क्लियरिटी सागो कैमरो मिला 8 मेगापिक्सल को। इसके अलावा वीडियो रिजोल्यूशन आप देखा तो आप सेटिंग मेन्यू में चला वीडियो की में, और मैं रिजोल्यूशन वीडियो क्वालिटी मतलब 30 FPS तक फुल HD रिकॉर्ड कर सका। 30 FPS तक आप HD भी रिकॉर्ड कर सका और 420p भी आप रिकॉर्ड कर सका। तो ऐसा मतलब आप फुल HD तक वीडियो भी रिकॉर्ड कर सका। इसके अलावा हमें और भी मैनुअल मोड वगैरह दे दो है और जिसमें तो सेटिंग वगैरह कर सको। HDR भी मोड देखने के लिए मिल जाए, तो HDR ऑन करके मतलब बढ़िया सी पिक्चर क्वालिटी का आप फोटो ले सका। इसके अलावा और बात कराएं कि तो एक हमारे अपन कुछ और भी मोड वगैरह दे रहा है।
आम विविध मोड है, फिल्म वगैरह है, तो हम अलग अलग तरह से थे पिक्चर वगैरह ले सको। एलईडी फ्लैश भी अपन ही कमाए देड़ी है। तो ऐसी भी की बेसिक जानकारी बाकी थाने मतलब डिटेल में विरो पाने तो आर्यन डिजिटल को संपर्क करके पूछ सको। और 3000 mAh बैटरी मिल रही है, तो बढ़िया सा थाने बैटरी बैकअप मिल जैसी। तो बजट प्राइस रेंज में वो सबसे बढ़िया स्मार्टफोन मार्केट में थाने मिल रही है। तो अगर थाने खरीदना तो आर्यन डिजिटल अवेलेबल है। और वीडियो क्या लगा थाने कमेंट करके जरूर बताओ। वीडियो लाइक कर दो, चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए तारा बहुत बहुत धन्यवाद।